પૌરાણિક સંશોધન એટલે કે પ્રાગ ઐતિહાસિક કાળમાં હોવાનો દાવો કરાયો છે આ વાસુકી ઇન્ડેક્સ સાપ ના અવશેષો સૌ પ્રથમ આઈઆઈટી સુનિલ વાજપેયીને વર્ષ બે હજાર પાંચમાં મળી આવ્યા હતા કચ્છના પ્રાન્દ્રોમાં

You can say, uh, करके इसका नाम है uh, species, uh, level पर तो उसके हमें fossil remains मिले हैं हैं और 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 इसको सुनील है, उन, IIT रुड़की के उन्होंने उन्होंने उसको उसको डिस्कवर किया किया उनकी उनके काम किया है ये जो फॉसिल uh, है ये एक uh, आज के प्रेजेंट डे पैथन या फिर उनसे भी बड़ा है और uh, हमको लिग्नाइट माइंस मतलब आपका या फिर जहाँ पर बहुत सारा वेजिटेशन होता है वहां से मिला है तो ऐसा कह है सकते हैं कि उस टाइम पर बहुत ज्यादा वेजिटेशन अच्छा था इनको खाने के लिए पर्याप्त मात्रा में खाना भी मिल रहा था और साथ में इनके लिए प्रेडेटर्स नहीं थे जो कि इनको मार सके तो इसलिए अच्छे से बड़े, बहुत अच्छे से इनकी ग्रोथ हुई और ये बड़े हुए हैं और वहां पर अराउंडीन टू फिफ्टीन फीट लंबे स्नेक्स मिलते हैं मिले हैं वहां पर बेसिकली हमारे डिपार्टमेंट ने और हम सब जियो हेरिटेज साइट बहुत सारे डिक्लेयर हैं कि हम लोगों को यहाँ पे जियो हेरिटेज बनाना चाहिए और उसको उसको प्रिजर्व करना चाहिए तो वैसे ही साइट साइट जो है उसको भी जियो हेरिटेज में इंक्लूड करने के लिए हमने यहाँ से यूनिवर्सिटी की तरफ से भी और डिपार्टमेंट बाकी सारे डिपार्टमेंट से भी हमने उसके ऊपर प्रेशर प्रेश, प्रेश, मतलब प्रेशर तो नहीं बोल सकते हमने रिकमेंडेशन दिए हैं तो जैसे धोलावीरा में फसल पार्क रिस्टोर करा है वैसे ही ये चीज भी यहाँ पे भी रिस्टोर करने का એટલે કે જોવામાં આવે તો અત્યાર સુધીના પ્રકાશિત થયેલા સંશોધનો અનુસાર આ સૌથી મોટું કદ ધરાવતો સાપ સાબિત થયું છે અને હજુ વધુ સંશોધન ચાલી રહ્યું છે ત્યારે આ સંશોધનથી ઉત્ક્રાંતિ પ્રક્રિયાના અભ્યાસ માટે માહિતીનો જેકપોર્ટ સાબિત થશે